एक शहर के बिल्कुल बीच एक ऊंचे कॉलम के ऊपर हैप्पी प्रिंस का स्टैचू लगा हुआ था। यह स्टैचू सोने से चमक रहा था। उसकी आंखें नीली सफ़ायर्स की बनी हुई थीं और उसकी तलवार के हैंडल पर एक लाल रूबी लगा हुआ था। शहर के लोग कहते थे, देखो हैप्पी प्रिंस कितना खूबसूरत है। मगर किसी को ये नहीं पता था कि उस स्टैचू के दिल में कितना दर्द छुपा हुआ है। जब हैप्पी प्रिंस जिंदा था, वो अपने महल में रहता था। उसके पास दौलत थी, खुशी थी, सुख था। उसने कभी भूख नहीं देखी, कभी आंसू नहीं देखे, इसलिए उसे हैप्पी प्रिंस कहा जाता था। लेकिन अब स्टैचू बनकर जब वो शहर को ऊपर से देखता था, तो उसे लोगों का दुख साफ दिखाई देता था। गरीबी, भूख, बीमारी, आंसू, सब कुछ जो जिंदगी में उसने कभी महसूस नहीं किया था। एक रात जब ठंड बढ़ने लगी, एक छोटी सी स्वॉलो अबाबील शहर से गुजरी। वो इजिप्ट जा रही थी, लेकिन थक गई थी। उसे रेस्ट चाहिए था। उसने हैप्पी प्रिंस के पैरों के पास रुकने का फैसला किया। जैसे ही वो सोने लगी, उसे लगा जैसे ही उस पर पानी की बूंदें गिर रही हों। स्वॉलो ने आंखें खोली और ऊपर देखा। हैप्पी प्रिंस रो रहा था। स्वॉलो हैरान हुई। उसने पूछा, तुम तो हैप्पी प्रिंस हो, फिर रो क्यों रहे हो? प्रिंस ने धीरे से कहा, जब मैं जिंदा था मुझे दुख का मतलब नहीं पता था, लेकिन अब यहाँ से मैं शहर का हर दर्द देख सकता हूँ और मैं कुछ भी नहीं कर सकता। प्रिंस ने स्वॉलो से मदद मांगी। शहर के एक कोने में एक गरीब सिलाई करने वाली औरत थी। उसका बेटा बीमार था और उसके पास दवा के पैसे नहीं थे। प्रिंस बोला, मेरी तलवार का रूबी निकालकर उस औरत को दे दो। स्वॉलो ने मना करना चाहा क्योंकि उसे इजिप्ट जाना था, लेकिन प्रिंस की आवाज़ में इतना दर्द था कि स्वॉलो मान गई। वो रूबी ले गई और औरत के पास रखाई। अगली रात प्रिंस ने कहा, एक जवान राइटर भूखा है, ठंड में काम कर रहा है, मेरी एक सफ़ायर आंख उसे दे दो। स्वॉलो ने आंख निकाल ली। अब प्रिंस आधा अंधा हो गया, लेकिन उसके चेहरे पर सुकून था। फिर तीसरी रात प्रिंस ने अपनी दूसरी आंख भी एक गरीब छोटी लड़की को दे दी जो ठंड में माचिस बेच रही थी। अब हैप्पी प्रिंस पूरी तरह अंधा था। स्वॉलो ने कहा, अब मैं तुम्हारे साथ ही रहूंगी। सर्दियां आ गई। प्रिंस ने स्वॉलो से कहा, मेरे जिस्म का सारा सोना निकालकर गरीबों में बांट दो। एक एक करके प्रिंस अपनी चमक खो देता गया, लेकिन शहर के लोगों के चेहरों पर मुस्कान आ गई। ठंड बहुत ज्यादा हो चुकी थी। स्वॉलो कमज़ोर हो गई। एक रात उसने प्रिंस के दिल के पास सर रखा और धीरे से कहा, मैं जा रही हूँ, और स्वॉलो मर गई। उसी पल हैप्पी प्रिंस का लेड का दिल टूट गया। सुबह शहर के ऑफिशियल्स ने स्टैचू देखा। अब ये खूबसूरत नहीं रहा, उन्होंने कहा। उन्होंने स्टैचू को गिरा दिया और पिघला दिया, लेकिन प्रिंस का टूटा हुआ दिल नहीं पिघला और स्वॉलो की लाश भी वहीं थी। खुदा ने फरिश्ते से कहा, इस शहर की दो सबसे कीमती चीजें मेरे पास लाओ। फरिश्ते ने कहा, ये लो, एक वफादार स्वॉलो और एक टूटे हुए दिल वाला प्रिंस। खुदा मुस्कुराए और बोले, तुम दोनों जन्नत में हमेशा खुश रहोगे।